तो दोस्तों काम अभी चालू है, अधूरा है, देखो। ओ बिट्टू भाई देखो इधर। हेलो गाइस। हेलो। शंभुआ का फोटो ले, शंभुआ के साथ। करीब से यार लाइट। यह रास्ता बंद है रास्ता, लेकिन ट्रेन देखो दोस्तों, ट्रेन तो आ चुका है, क्योंकि इसका टेस्ट होना था ट्रैक का। ये देखो कितना आदमी है यहाँ पे। देखो दोस्तों, ट्रेन प्लेटफॉर्म 1 पर लग चुका है, क्योंकि इसका टेस्ट हो रहा है अभी, इसकी वजह से आज पहले ही आया है। और देखो इधर एस्केलेटर भी बना नहीं है, और काम तो देखो यहाँ पे भाड़ा लगा हुआ है, और काम तो अभी प्रगति पर है। अब मैं चलता हूँ ऊपर और दिखाता हूँ ऊपर का नज़ारा कैसे दिखता है ऊपर से देखने से। और एक बार और दिखाना चाहता हूँ मैं, देखो ट्रेन और प्लेटफॉर्म पे लगी है। यहाँ से भी दिख रही है ट्रेन, देखो। यहाँ से और दिखा देते हैं एक बार। तो देखिए ट्रेन अभी तक चली नहीं है। तो फाइनली दोस्तों मैं ऊपर आ गया हूँ, और ऊपर से भी दिखाई दे रहा है ट्रेन। तो प्लेटफॉर्म पे लोग कितना भीड़ है।
और दोस्तों मैं अब बाहर आ चुका हूँ और दिखाता हूँ यहाँ से यू। ये जो ब्रिज ओवर ब्रिज वाला ट्रेन के स्टेशन